बच्चों, वेलकम टू बच्चों वाली सरकार। जैसा कि आपको मालूम है, इस पाकिस्तान में काफ़ी ज़्यादा जानी और माली नुकसान हुए हैं फ्लड्स की वजह से। मैं आपसे अपील करता हूँ, सैलाब मुतासरीन की मदद कीजिए, चाहे वो राशन हो, चाहे वो कपड़े हो, चाहे वो पैसे हो। आपका दिया एक एक रुपया उनके बहुत काम आएगा। इस वक्त में हमें उनकी दिल खोल के मदद करनी चाहिए, क्योंकि जिस तकलीफ से वो लोग गुजर रहे हैं वो आप और मैं घर बैठे नहीं सोच सकते। इसलिए मैं आपसे अपील करता हूँ, आप सैलाब मुतासरीन की दिल खोल के मदद कीजिए और स्पेशली सिंध के फ्लड इफेक्टीज तक इमदाद सही तरह से नहीं पहुँच रही। इसलिए मैं हायर अथॉरिटी से अपील करता हूँ, इस चीज़ को सीरियसली लें और खुद मॉनिटर करें। ये वक्त कल को किसी पे भी आ सकता है, तो हमें उनकी दिल खोल के मदद करनी चाहिए। सबको दुआओं में याद रखना चाहिए और पाकिस्तान जिंदाबाद।